Let us continue with the same exercise of maxima minima. And next question is question number 10. So question number 10 is find the maximum value of this function in given interval 1, 2, 3 and find the maximum value in the of the same function in interval minus 1, minus 3, minus 3 to minus 1. So let us see this question. Function is question 10 mein jo function hamara function is fx is equal to 2x cube minus 24x plus 107. This is our function and hame is function ki maximum value find karni hai. Do interval hame given hai. First interval is minus 1 comma 3, closed interval minus 1 to 3, and second interval hame given hai minus 3 to minus 1. Do interval yahan par hame given hai. So if we find f dash x, f dash x is equal to this is 6x square minus 24. Now we will putting f dash x is equal to 0, that we usually do. So taking 6 common, this is x square minus 24, x square minus 4, is equal to 0, right? That gives you 6 into x minus 2 into x plus 2, which is equal to 0. This implies x is equal to 2 and x is equal to minus 2. Two critical points hame yahan se mile, x is equal to 2 and minus 2. Correct? Ab first part ko dekhiye. First part mein hame interval given hai, part 1. Part 1 mein hame x ka interval given hai ki x varies from 1 to 3. X lies in between 1 to 3 in closed interval. So for first part we have only one critical point, that is x is equal to 2. Right? And we have to find maximum value of this function. Okay? So hame function ki value 2, 3 or 1 pe check karni hogi. So let us find f of 1. F of 1. X ko 1 yahan par dalna hai function mein. So it is 2 into 1 minus 24 plus 107. So it is 107 plus minus 22. So this is 2 minus 24 and plus 107. So finally value hamare paas aa gayi 85. Correct? And next hame find karna hai f of 2. So f of 2 will be 2 into 2 cube. 2 cube is 8, 8 into 2 16 minus 24 into 2, that is 48 plus 107, which is total 139. And next hame find karna hai f of 3. So f of 3 is 3 ko yahan dalna hai, 2 cube. So 27 to the 54 minus 72 plus this one is 107. So f of 3 hamare paas finally aayega 89. Correct? Teen value humne find kiye hain yahan par, f of 2, that is 139, f of 1, that is 85, and f of 3, that is 89. Hame find karni hai function ki maximum value. To maximum in teen tino mein se 139 hai. Therefore
f maximum value of fx of fx is 139 at x is equal to 2. इस फंक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू है वो 139 है और कहां पर है? एट x इज इक्वल टू 2, करेक्ट. लेट अस सी सेकेंड पार्ट. सेकेंड पार्ट के लिए हमें इंटरवल गिवन है. फॉर सेकेंड पार्ट इंटरवल ऑफ x इज -3 to -1. सेकेंड पार्ट में x कहां बिलोंग करता है? -3 to -1, राइट. सो हमारे पास दो क्रिटिकल पॉइंट आए थे, x इज इक्वल टू 2 एंड x इज इक्वल टू -2. x इज इक्वल टू 2 क्रिटिकल पॉइंट फर्स्ट इंटरवल में, फर्स्ट पार्ट के इंटरवल में लाई कर रहा था, एंड x इज इक्वल टू -2 सेकेंड पार्ट के इंटरवल में लाई करता है. 2 सेकेंड पार्ट के इंटरवल में लाई नहीं करता, इसलिए इसको हम रिजेक्ट कर देंगे. सो सेकेंड पार्ट के लिए हमारे पास एक ही क्रिटिकल पॉइंट होगा, x इज इक्वल टू -2, राइट. अगेन हमारे पास यहाँ पर फंक्शन की वैल्यू क्या है? फंक्शन की वैल्यू सेम ही है, एफ एक्स इज इक्वल टू 2x³ माइनस 24x प्लस 107. सो फिर से हमारे पास तीन पॉइंट है, -3 दैट इज बिगिनिंग पॉइंट ऑफ इनिशियल पॉइंट ऑफ इंटरवल, लास्ट पॉइंट ऑफ इंटरवल एंड वन क्रिटिकल पॉइंट दैट इज -2. इन तीनों पे हमें फंक्शन की वैल्यू चेक करनी है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल एफ ऑफ -3, एफ ऑफ -3 फाइंड करेंगे. ओके, सो एफ ऑफ -3 विल बी 2 इंटू -3³ दैट इज -27 माइनस 24 इंटू -3 दैट इज प्लस ऑफ 72 एंड नेक्स्ट इज 10 प्लस 107 विच इज फाइनली 125. नेक्स्ट एफ ओ माइनस टू यहाँ पुट करेंगे, सो इट इज 2 इंटू -2³. -2³ इज -8 प्लस 48 प्लस 107, सो इट इज 139 एंड फर्स्ट पार्ट में ये जो वैल्यू हमारी एफ ऑफ टू की जो वैल्यू थी, एफ ऑफ टू की वैल्यू है हमारी 75. सो यहाँ पर थोड़ा चेंज होगा कि मैक्सिमम वैल्यू ऑफ एफ एक्स इज 89 एट एक्स इज इक्वल टू 3, करेक्ट. दिस इज 139 एंड देन एफ ऑफ माइनस वन विल बी 2 into minus 1 cube, that is minus 1 minus 24 into minus 1 plus 24 and 107 plus 107, so it is 129. Out of these, maximum value is 139. Therefore, maximum value of fx is 139 at x is equal to -2, correct. So it was our question 10. Now let us move towards question 11. And question 11 is, it is given that at x is equal to 1, at x is equal to 1, the function fx is equal to x4 minus 62x² plus ax plus 9 attains maximum value in the interval 0 to 2. This function attains maximum value in interval for x belongs to 0 to 2. इस interval के लिए
at x is equal to 1, function attains maximum value. Find a, हमें a find करना है. इंटरवल हमें गिवन है 0 से 2. 0 से 2 के इंटरवल पे ये फंक्शन अपनी मैक्सिमम वैल्यू कहां अटेन करता है एट एक्स इज इक्वल टू 1, राइट. हमें a फाइंड करना है. वी नो मैक्सिमम वैल्यू ऑफ ए फंक्शन कैन अकर आइदर एट पॉइंट ऑफ लोकल मैक्सिमा और लोकल मिनिमा और एट द एंड पॉइंट्स ऑफ इंटरवल. किसी भी फंक्शन की जो मैक्सिमम वैल्यू है वो या तो इंटरवल के एंड पॉइंट पे हो सकती है या फिर लोकल मैक्सिमा और लोकल मिनिमा के पॉइंट पे. x इज इक्वल टू 1 इंटरवल का एंड पॉइंट नहीं है. 0 2 में से कोई भी पॉइंट 1 नहीं है, लेकिन 1 के ऊपर मैक्सिमम वैल्यू है, इसलिए डेफिनेटली x इज इक्वल टू 1 इज पॉइंट ऑफ लोकल मैक्सिमा और मिनिमा, राइट. अब मैक्सिमम वैल्यू है तो मैक्सिमा का ही होगा, राइट. x इज इक्वल टू 1 पॉइंट ऑफ लोकल मैक्सिमा और लोकल मिनिमा, इट मींस x इज इक्वल टू 1 इज ए क्रिटिकल पॉइंट, राइट. क्रिटिकल पॉइंट्स कौन से होते हैं? एट विच एफ डैश एक्स इज इक्वल टू 0, राइट. सो एट x इज इक्वल टू 1 डेरिवेटिव ऑफ दिस फंक्शन विल बी 0, राइट. दैट विल गिव अस वैल्यू ऑफ a. सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट अस डिफरेंशिएट इट. एफ डैश एक्स इज इक्वल टू 4x³ माइनस दिस इज 124 x² प्लस ए एक्स प्लस 9. एफ डैश एक्स आ गया हमारे पास, एंड सिंस x इज इक्वल टू 1 इज ए क्रिटिकल पॉइंट ऑफ दिस फंक्शन, सो एट x इज इक्वल टू 1 एफ डैश 1 विल बी 0. अगर हम एफ डैश एक्स में 1 पुट करते हैं तो वो क्या होगा? 0. नाउ एज x इज इक्वल टू 1 At x is equal to 1, fx attains maximum value. Therefore, f dash of 1 will be 0. F dash 1 क्या होगा? 0. Let us find what is f dash 1. F dash 1, यहां पर हम x को 1 put करेंगे. So it is 4 into 1. माइनस 124 इंटू 1 प्लस ए इंटू 1 दैट इज ए प्लस 9. अच्छा, 9 का डेरिवेटिव या 0 होना चाहिए था. डेरिवेटिव ऑफ 9 इज 0, राइट. दिस इज इक्वल टू 0 क्योंकि हमने एफ डैश 1 को क्या रखना है? 0. सो दिस इज एफ डैश 1 इज इक्वल टू 0. दैट गिव अस ए इज इक्वल टू 120. ए की वैल्यू हमारी यहां से क्या आ गई? 120, विच वी हैड टू फाइंड, राइट. सो लेट अस मूव ऑन नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज क्वेश्चन नंबर 12. दैट इज ऑल्सो एन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. एफ एक्स इज इक्वल टू एक्स प्लस साइन 2x. एफ एक्स इज इक्वल टू एक्स प्लस साइन 2x. And find maximum and minimum value of this function in interval 0 to 2 pi. 0 to 2 pi के interval पे हमें इस function की maximum and minimum value find करनी है. So what will be f dash x? This is 1 plus sin 2x का derivative cos 2x into 2. Now we will put f dash x is equal to 0. एफ डैश एक्स को क्या पुट करेंगे? 0 के इक्वल. करेक्ट. इससे हमें क्या मिलेगा? 2 cos 2x इज इक्वल टू माइनस 1. 2 cos 2x माइनस 1 के इक्वल आ गया. दैट गिव्स cos 2x इज इक्वल टू माइनस हाफ. cos 2x is equal to minus half. x का इंटरवल हमें 0 से 2 पाई दिया हुआ है. 0 is less than x less than 2 पाई. This implies
अगर इसको थ्रू आउट 2 से मल्टीप्लाई किया जाए, 0 इज लेस देन 2x, लेस देन इक्वल टू 4 पाई। 2x की वैल्यू 0 से 4 पाई के बीच में होगी। कॉस ऑफ 2x इज माइनस हाफ, सो 2x क्या हो सकता है? 0 से 4y के बीच में 2x की क्या वैल्यूज हो सकती है? कॉस माइनस हाफ इज इन सेकेंड क्वाड्रेंट एंड इन थर्ड क्वाड्रेंट। कॉस दो क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है, सो कॉरस्पॉन्डिंग टू माइनस हाफ हम इसको लिख सकते हैं माइनस ऑफ कॉस पाई बाई थ्री, एंड इस माइनस साइन को रिमूव करते हुए जो 2x की वैल्यूज आएंगी वो सेकेंड और थर्ड क्वाड्रेंट में होंगी। सो 2x कैन बी 2x कैन बी सेकेंड क्वाड्रेंट में जो वैल्यू होगी दैट विल बी पाई माइनस पाई बाई थ्री, पाई माइनस पाई बाई थ्री दैट इज 2 पाई बाई थ्री। थर्ड क्वाड्रेंट में जो वैल्यू होगी कॉस की दैट विल बी पाई प्लस पाई बाई थ्री दैट इज 4 पाई बाई थ्री। 0 से 2 पाई के बीच में सिर्फ यही दो वैल्यूज होंगी। अगेन 2 पाई से 4 पाई के बीच में जो वैल्यू आएगी वो अगेन सेकेंड क्वाड्रेंट में ही आएगी। उसके लिए आप फर्स्ट वैल्यू में 2 पाई ऐड कर दीजिए, सो इट विल बिकम 8 पाई बाई 3 प्लस 2 पाई करेंगे 2 पाई में दैट विल बी 8 पाई बाई 3। 2 पाई बाई 3 में 2 पाई ऐड कर दिया। नेक्स्ट जो वैल्यू होगी वो इस पहले वाली वैल्यू में 2 पाई ऐड करने पे आ जाएगी। 4 पाई बाई 3 में अगर 2 पाई ऐड किया जाए तो इट इज 10 पाई बाई 3। ये चार वैल्यू हैं जो 0 से 4 पाई के बीच में होंगी। फॉर कॉस एक्स इज इक्वल टू माइनस हाफ, दिस इंप्लाइज एक्स इज इक्वल टू, यहाँ से एक्स आ गया, एक्स की वैल्यूज क्या क्या आएंगी, यहाँ से पाई बाई थ्री, 4 पाई बाई थ्री सॉरी 2 पाई बाई थ्री, 8 पाई बाई थ्री एंड 10 पाई बाई थ्री, सॉरी 8 पाई बाई थ्री हो जाएगा 4 पाई बाई थ्री एंड नेक्स्ट इज 5 पाई बाई थ्री। एक्स की वैल्यूज ही आ गई। वैसे क्वेश्चन में हमारे 2x की ही वैल्यूज यूज होंगी, राइट? अब हमें इस फंक्शन की मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू फाइंड करनी है, एंड वी नो मैक्सिमम एंड मिनिमम वैल्यू ऑफ फंक्शन कैन बी आइदर एट द एंड पॉइंट्स ऑफ इंटरवल और एट द क्रिटिकल पॉइंट्स। सो दो एंड पॉइंट ऑफ इंटरवल 0 और 2 पाई प्लस हमारे पास चार क्रिटिकल पॉइंट्स है, इन सभी पे हमें फंक्शन की वैल्यू फाइंड करनी है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल एफ ऑफ 0, एफ 0 हमें एक्स को 0 यहाँ डालना है, सो 0 प्लस साइन 0 0 होता है, सो ये वैल्यू आ गई 0। एंड नेक्स्ट वैल्यू इज एफ ऑफ पाई बाई 3, ठीक है? सो एफ ऑफ पाई बाई 3 विल बी, एक्स को अगर आप पाई बाई 3 पुट करते हैं सो इट इज पाई बाई 3 प्लस यहां पर हो जाएगा साइन 2 पाई बाई 3, साइन 2 पाई बाई 3। एंड व्हाट इज साइन 2 पाई बाई 3? साइन 2 पाई बाई 3 इज रूट थ्री बाई टू। साइन 2 पाई बाई 3 दैट इज रूट थ्री बाई टू, राइट? नेक्स्ट इज एफ ऑफ 2 पाई बाई 3। अगेन हमें एफ एक्स में 2 पाई बाई 3 पुट करना है, सो इट इज 2 पाई बाई 3 प्लस साइन ऑफ 2 इंटू 2 पाई बाई 3, सो दैट विल बी साइन 4 पाई बाई 3, साइन ऑफ 4 पाई बाई 3 एंड साइन 4 पाई बाई 3, 4 पाई बाई 3 कौन से क्वाड्रेंट में लाई करेगा? 4 पाई बाई 3, 4 पाई बाई 3 विल बी पाई प्लस पाई बाई 3, थर्ड क्वाड्रेंट में होगा इसलिए नेगेटिव हो जाएगा, सो इट विल बी माइनस ऑफ रूट थ्री बाई टू। नेक्स्ट इज एफ ऑफ 4 पाई बाई 3, सो इट विल बी 4 पाई बाई 3 प्लस यहाँ पर डालेंगे तो जाएगा साइन 8 पाई बाई 3,
sin 8 pi by 3 and sin 8 pi by 3 quadrant कौन सा होगा 8 pi by 3 को लिख सकते हैं 2 pi plus pi by 3 यानी कि एक रिवोल्यूशन कंप्लीट हो चुका होगा प्लस 2 pi by 3 फिर 2 pi by 3 यानी कि 122nd क्वाड्रेंट में आएगा साइन वहां पर पॉजिटिव होता है तो प्लस रूट 3 by pi by 2 इसी तरह से f of 5 pi by 3 एंड f of 5 pi by 3 होगा 5 of pi by 3 प्लस ये आएगा माइनस रूट 3 by 2 ठीक है चेक करके आप देख सकते हैं नेक्स्ट f of 2 pi f of 2 pi यहां पर हमें डालना है sin 2 pi 2 pi plus sin of 4 pi हो जाएगा sin 4 pi क्या होता है 0 सो ये 2 pi आएगा इन सभी में जो सबसे बड़ी वैल्यू है वो 2 pi है pi की वैल्यू आप 3.14 यूज कर सकते हैं रूट 3 की वैल्यू 1.732 यूज कर सकते हैं उसके बेस पे आप जो कैलकुलेशन करेंगे तो सबसे बड़ी वैल्यू जो आपकी आएगी दैट विल बी f of 2 pi by 3 ये आपकी लार्जेस्ट वैल्यू होगी राइट एंड मिनिमम वैल्यू होगी आपकी ये 0 राइट दिस इंप्लाइज मैक्सिमम वैल्यू ऑफ fx इज जीरो एट x इज इक्वल टू जीरो एंड सॉरी ये मिनिमम है मैक्सिमम क्या होगी मैक्सिमम होगी 2 पाई एट x इज इक्वल टू 2 पाई एंड मिनिमम वैल्यू ऑफ fx इज जीरो एट x इज इक्वल टू 0 ये fx की मिनिमम वैल्यू होगी राइट लेट अस मूव ऑन नेक्स्ट क्वेश्चन इज वेरी सिंपल दैट इज क्वेश्चन नंबर 13 क्वेश्चन नंबर 13 इज फाइंड टू नंबर हुज सम इज 24 हमें दो नंबर फाइंड करने हैं उनका सम क्या है 24 एंड हुज प्रोडक्ट इज एज लार्जेस्ट एज पॉसिबल रिकॉल कीजिए मैंने आपको बताया था अगर किसी फंक्शन का सेकंड डेरिवेटिव नेगेटिव आता है एट एनी पॉइंट देन फंक्शन विल बी मैक्सिमम एट दैट पॉइंट उस पॉइंट पे फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू होगी एंड इफ सेकंड डेरिवेटिव कम्स आउट टू बी पॉजिटिव एट दैट पॉइंट फंक्शन हैज मिनिमम राइट सो क्वेश्चन 13 इज हमें दो नंबर फाइंड करने हैं जिनका सम क्या है 24 सो लेट अस लेट द टू नंबर बी Let the two numbers be x and y. दो नंबर क्या है x, y. अब हमें गिवन है कि उनका सम 24 है This implies x plus y is equal to 24. उनका सम क्या है 24. Let us assume that their product is p. p उनका प्रोडक्ट हो गया Let p is प्रोडक्ट ऑफ नंबर्स नंबर्स का प्रोडक्ट क्या है पी पी इज इक्वल टू व्हाट एक्स इंटू वाई हमें प्रोडक्ट को लार्जेस्ट पॉसिबल लार्जेस्ट प्रूव करना है देखो प्रोडक्ट को अगर लार्जेस्ट प्रूव करना है तो हम प्रोडक्ट के सेकंड डेरिवेटिव को नेगेटिव शो कर देते हैं यानी कि प्रोडक्ट को मैक्सिमम प्रूव करना है तो हम प्रोडक्ट के सेकंड डेरिवेटिव को नेगेटिव प्रूव कर देते हैं पी इज इक्वल टू दिस अच्छा इसको डिफरेंशिएट करेंगे हम सेकेंड डेरिवेटिव फाइंड करेंगे लेकिन उससे पहले हमें यहाँ से एक वेरिएबल रिप्लेस करना होगा एलिमिनेट करना होगा वो हम इस इंफॉर्मेशन की हेल्प से करेंगे अगर यहाँ से इसको मॉडिफाई किया जाए सो y विल बी 24 माइनस x वी विल यूज दैट इन दिस इक्वेशन p इज इक्वल टू x इंटू 24 माइनस x सो इट इज 24x माइनस एक्स स्क्वेयर इट इज 24x माइनस एक्स स्क्वेयर नाउ डिफरेंशिएटिंग दिस डी पी बाई डी एक्स इज इक्वल टू इट इज 24 माइनस 2x वी विल पुट फर्स्ट डेरिवेटिव एट जीरो सो डी पी अपॉन डी एक्स
इज इक्वल टू जीरो, इसको हम जीरो रखेंगे, दैट विल गिव अस एक्स इज इक्वल टू 12। यहाँ से हमारे पास क्या आएगा, x इज इक्वल टू 12। अगर इस रिलेशन को यूज़ किया जाए, इस इक्वेशन को यूज़ किया जाए, तो y भी क्या हो सकता है, y कैन ऑल्सो बी 12, करेक्ट। नाउ नाउ सेकेंड डेरिवेटिव d2p upon dx2, दैट इज, इसको हम सेकेंड टाइम डिफ्रेंशिएट करेंगे, दैट इज 24 का डेरिवेटिव जीरो होगा माइनस 2। एंड इफ यू वांट टू फाइंड आउट d2p upon dx2 एट x इज इक्वल टू 12, सो ये तो सेम ही रहेगा क्योंकि इसमें x है ही नहीं, माइनस 2 ही रहेगा विच इज लेस देन 0। सेकेंड डेरिवेटिव नेगेटिव है, और मैंने आपको क्या बताया, अगर सेकेंड डेरिवेटिव नेगेटिव है तो फंक्शन जिसको हमने डिफ्रेंशिएट किया है दैट विल बी मैक्सिमम, देयरफॉर p इज मैक्सिमम फॉर x इज इक्वल टू 12 एंड y इज इक्वल टू 12। जो दो पार्ट्स में 24 को हमें स्प्लिट करना था, अगर वो दोनों पार्ट 12-12 होंगे तो ये फंक्शन मैक्सिमम होगा, इस फंक्शन का प्रोडक्ट मैक्सिमम होगा, मल्टीप्लीकेशन उन दोनों नंबर्स का मैक्सिमम होगा, करेक्ट। इसी टाइप का नेक्स्ट क्वेश्चन है, चलिए उसको भी देख लेते हैं, दैट इज क्वेश्चन नंबर 14। फाइंड टू पॉजिटिव नंबर हुज पॉजिटिव नंबर एक्स एंड वाई, दो नंबर हमें एक्स एंड वाई गिवन है, देयर सम इज 35, एक्स प्लस वाई हमें गिवन है 35, एंड द प्रोडक्ट, एक हमें प्रोडक्ट यहाँ पर गिवन है, वो प्रोडक्ट क्या है, पी इज इक्वल टू एक्स वाई क्यूब, ठीक है। इस प्रोडक्ट को हमें लार्जेस्ट करना है, एक्स वाई की ऐसी वैल्यू हमें बतानी है एक्स प्लस वाई इज इक्वल टू 60। इस प्रोडक्ट को हमें लार्जेस्ट प्रूव करना है, एक्स वाई की ऐसी दो वैल्यू बतानी है कि ये प्रोडक्ट लार्जेस्ट रहे, सो वहाँ यहाँ पर भी हम वही करेंगे, प्रोडक्ट को लार्जेस्ट प्रूव करना है, इसलिए प्रोडक्ट का सेकंड डेरिवेटिव क्या होना चाहिए, नेगेटिव, राइट। सो वाई विल बी, अच्छा यहाँ पर हम किसको रिप्लेस करें, एक्स को या वाई को, जिसकी स्मॉल पावर होती है उसको रिप्लेस करना चाहिए, सो एक्स की वैल्यू यहाँ से आएगी 60 माइनस वाई। दिस इंप्लाइज पी इज इक्वल टू 60 माइनस वाई इंटू वाई क्यूब, पी हमारा क्या हो गया 60 माइनस वाई इंटू वाई क्यूब, सो पी इज इक्वल टू 60 वाई क्यूब माइनस y टू द पावर 4। इसे अगर डिफ्रेंशिएट किया जाए तो dp by, इसको y के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे, dp by dy दैट विल बी y क्यूब का डेरिवेटिव होगा 3x square, सो इट इज 180 y स्क्वेयर, माइनस y 4 का डेरिवेटिव क्या होगा 4y क्यूब। नाउ dp अपॉन विल पुट dp अपॉन dy इक्वल टू 0, dp अपॉन dy इज इक्वल टू 0, दिस इंप्लाइज इसको 0 पुट करेंगे, 4 को कॉमन ले लेंगे, y स्क्वायर को भी कॉमन ले लेंगे, सो ये होगा 4 4 जा 16, 2 4 5 जा, माइनस 4y स्क्वायर को कॉमन ले लिया तो ओनली y विल लेफ्ट आउट, दिस इज इक्वल टू 0, दैट गिव्स अस y इज इक्वल टू 0 एंड y इज इक्वल टू 45। यहाँ से दो वैल्यू हमारे पास आएंगी, एक तो y यहाँ से आएगा y इज इक्वल टू 0 और यहाँ से सेकेंड ब्रैकेट से हमारे पास आएगा y इज इक्वल टू 45। नाउ सेकेंड डेरिवेटिव, अब इसको सेकेंड टाइम डिफ्रेंशिएट करेंगे, दैट इज d2p upon dy2, इसका डेरिवेटिव क्या होगा, दैट इज 360y माइनस 12y स्क्वेयर। अब हम इसकी वैल्यू चेक करते हैं, तो इसको हम लिख सकते हैं 360, 12 कॉमन आ सकता है,
12 कॉमन आ सकता है, y भी कॉमन आ सकता है, सो 30 माइनस y, 30 माइनस y, दिस इज इक्वल, हमें डी टू पी अपॉन डी वाई टू फाइंड करना है एट y इज इक्वल टू 45, सो डी टू पी अपॉन डी वाई टू एट y इज इक्वल टू 45, दिस इज 12 इंटू 45 इंटू 30 माइनस 45, विच इज 12 इंटू 45 इंटू माइनस 15 लेस देन 0, क्योंकि तीन नंबर हैं, एक बीच में माइनस है, तो इनका प्रोडक्ट नेगेटिव होगा. दिस इंप्लाइज डी टू पी अपॉन डी वाई टू एट y इज इक्वल टू 45 इज लेस देन 0. This implies P is maximum at x is equal to y 15 आ चुका है, तो x कितना होगा, x will be 15, y 45 आ चुका है, y is equal to 45 है, और दोनों numbers का sum क्या था, 60, so x will be 15. राइट एंड वाई विल बी 45. अगर ये दो नंबर हम चूज करते हैं जिनका सम 60 हो, तो जो गिवन प्रोडक्ट था x इंटू वाई क्यूब, वो हमारा मैक्सिमम रहेगा. ऑल राइट, नेक्स्ट क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, तब तक आप इन क्वेश्चंस को एक बार कर लीजिए. ओके, बाय.